हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग जोन। ये हमारा स्ट्रेंजर कंपनी का SPB2K। इसमें हमारा एक चैनल हमारा बज नहीं रहा है और एक चैनल हमारा चल रहा है ठीक ठाक। अब इसका कुछ वोल्टेजेस हम चेक करेंगे। एम्पलीफायर को करते हैं हम ऑन। एम्पलीफायर हमारा ऑन हो गया है फ्रेंड्स। ये चैनल हमारा बज रहा है, ये देखिए। अब इसको ऑडियो को प्ले करते हैं हम। और इसमें कोई भी साउंड नहीं है, ये देखिए फ्रेंड्स। पीछे की तरफ हमने 2 जैक लगा दिए हैं ब्लूटूथ से। इसमें हमारा कोई साउंड नहीं है, ये देखिए। वॉल्यूम को कर दिए हमने फुल और ये चैनल हमारा ओके है। अब चलते हैं वोल्टेज की तरफ। मल्टीमीटर को हमने 200 वोल्ट की रेंज में सेट कर दिए हैं फ्रेंड्स। अब इसका वाइसिंग वोल्ट चेक करेंगे इस चैनल का। ये देखिए फ्रेंड्स, वाइसिंग वोल्ट हमारा बिल्कुल ठीक ठाक शो हो रहा है। सभी वोल्टेज हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। 32 वोल्ट बिल्कुल ओके है। अब हम ऑडियो जैक को अदला बदली करके देखेंगे। ये जो हमारा PCB में ऑडियो इन हो रहा है, ये हमारा चैनल A का ऑडियो जैक है और ये हमारा चैनल B का ऑडियो जैक है। चैनल A हमारा चल रहा है फ्रेंड्स। चैनल A को हमने B में जैक को कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट कर दिया है फ्रेंड्स। अब वॉल्यूम को खोलेंगे। ये देखिए हमारा चैनल बिल्कुल ओके है। फॉल्ट हमारा इस वाले फ्रंट पर बोर्ड पे है। और इस वाले जैक को हम एक बार इस चैनल पे लगा के देखेंगे फ्रेंड्स। लगा दिए हैं, ये देखिए कोई भी साउंड वगैरह नहीं है। जैक को एक बार हाथ से टच करके देख लेते हैं, कहीं भी कोई साउंड नहीं है। यहाँ पर हमारा एक तो जैक ओपन है, हो गया है फ्रेंड्स। इसको अभी हम कनेक्ट करेंगे। ये हमारा रेडी हो गया है। इस वाले जैक को हम इस पे कनेक्ट कर दे रहे हैं फ्रेंड्स। चैनल पर नए हो तो वीडियो पे एक लाइक दे दीजिएगा फ्रेंड्स। फिलहाल यहीं पे नए नए वीडियो के साथ मिलते रहेंगे।